हाय वेलकम दोस्तों। मैं हूं आपका दोस्त विक्रम राठौड़ और आप देख रहे हैं नर्सिंग फार्मा यूट्यूब चैनल। चलिए आज हम बात करते हैं सूखी खांसी को जड़ से कैसे ख़त्म किया जा सकता है। जो आपकी पुरानी खांसी है उसको जड़ से ख़त्म कैसे किया जा सकता है, कौन सी वो सायरप जड़ से ख़त्म करती है। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि कौन सी सायरप से इनको पुरानी एवं सूखी खांसी को जड़ से ख़त्म किया जा सकता है। अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें एवं वीडियो को एंड तक वॉच करें। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। अगर किसी व्यक्ति को सूखी खांसी या लंबे समय से खांसी चल रही है, ठीक है, तो उसके लिए उसको कौन सी सिरप लेना ज़रूरी रहता है, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि सूखी खांसी होती क्या है। तो भैया सूखी खांसी का मतलब होता है कि जब आपको खांसी चलती है तो जो बलगम रहता है वो बाहर नहीं आएगा। जब आप खांसते हो तो जो आपका बलगम रहेगा वो खांसी के साथ बाहर नहीं आएगा। और इसके अलावा आपके गले में दर्द होगा और गले में खराश रहेगी। और इस स्थिति में आपकी जो खांसी आपको पेन होगा, परेशान हो जाएंगे आप। तो अब हम बात करेंगे कि जो खांसी होती है ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण भी कई बार खांसी चलने लगती है। सूखी खांसी जैसे देखते हैं कई बार किसी को किसी चीज़ से एलर्जी है, खांसी चलने लगती है, सूखी खांसी। तो अब हम बात करेंगे कि इसके लिए जो 3 सायरप मैं आपको बताऊंगा वो खांसी को जड़ से ख़त्म कर देगी। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि भाई सूखी खांसी में आपको कौन सा सिरप लेना है। उससे पहले अगर हम जानें तो कि आपको जब खांसी होती है तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण जब आपको खांसी होती है तो अब आप बिना डॉक्टर की सलाह लिए मेडिकल पे जाते हैं। और मेडिकल पे जाकर आप मेडिकल वाले से बोल देते हैं कि भैया मेरे को खांसी हो रही है, कि मेरे को सायरप दे दो। तो वो आपको कौन से भी सायरप उठा के दे देता है। तो आपको ऐसा नहीं करना है। आपको जो इस वीडियो में मैं रिकमेंड करूँगा, आपको उस सायरप अपने डॉक्टर की सलाह लेके ही उन सायरप का यूज़ भी आप अपने डॉक्टर की सलाह लेके ही करें। अगर आप नर्सिंग स्टूडेंट है तो यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि जो खांसी रहती है, आपको पहली जो सायरप रहती है वो जेडेक्स नाम से मार्केट में अवेलेबल रहती है, जिसको आप जेडेक्स नाम से भी ले सकते हैं या अन्य नाम से भी ले सकते हैं। मैं ज़रूरी नहीं कि इसी का रिव्यू आपको कराऊँ, आप दूसरी मार्केट में बहुत सारी पर लेना इसी फार्मूले में जो मैं आपको बोलूँ, इसी फार्मूले में। तो जेडेक्स में क्या है कि जो रहता है डेक्सा जो डेक्सामेथ्रासोन जो रहता है, डेक्सामेथ्रासोन जो रहता है, जो सूखी खांसी को जो वो रोकता है एवं जो आपके बैक्टीरिया इन्फेक्शन फेफड़ों में जो इन्फेक्शन हो जाता है, फेफड़ों की जो नली में सांस नेले की जो नली में इन्फेक्शन हो जाता है श्वसन प्रणाली में, तो उसको ये रोकने का कार्य करता है। जो इसके अंदर जो रहता है डेक्स्ट्रोमेथोपेन जो रहता है, ये उसको रोकने का उपयोग करता है। और रहता है इसके अंदर क्लोरोफेनामाइन मेलेट जो रहता है, ये क्या है कि सर्दी में एलर्जी के कारण भी खांसी हो जाती है, तो एलर्जी को रोकने का काम करता है। तो ये था इसका फार्मूला, ये थी अपनी पहली सायरप। तो इसको आपको सुबह शाम एक एक ढक्कन लेना है, खाने के बाद सुबह शाम एक एक ढक्कन लेना है। 5-5 ml आपको लेना है। और अगर आपको लगभग ज़्यादा खांसी हो रही है तो आप भी ले सकते हो, 7-7 ml भी सुबह शाम आप ले सकते हो। अब बात करते हैं कि भाई दूसरी सायरप के बारे में। तो दूसरी जो सायरप आती है अपनी, वो आस्थाकाइन डीएक्स नाम से, जो मार्केट में आस्थाकाइन डीएक्स नाम से अवेलेबल रहती है। ये आपको लगभग सभी मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है, कहीं कहीं अवेलेबल नहीं रहती है, बाकी सभी जगह मिल जाती है। तो जो आस्थाकाइन डीएक्स रहती है, सेम इसका फार्मूला भी उसी से जेडेक्स से मिलता रहता है। इसकी कंपोजिशन हम जान लेते हैं कि भैया इसमें कंपोजिशन क्या रहती है। तो इसमें कंपोजिशन देखो क्या लिख रखा है, ईच 5 ml कंटेंट्स 5 ml के अंदर। तो जो डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन जो रहता है, डेक्स्ट्रोमेथोर्पेन जो हाइड्रोक्लोराइड जो सूखी खांसी को रोकने के लिए रहता है, वो इसमें 5 mg रहता है। और जो रहता है फेनिराइन हाइड्रोक्लोराइड जो एलर्जी के लिए जो रहता है,
जो 2.5 mg का ये 2.5 mg इसमें ये रहता है। और जो क्लोरोफेनिरामाइन, जो क्लोरोफेनिरामाइन मेलेट एलर्जिक के लिए रहता है, ये 1 mg इसमें रहता है। तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हो, पर ध्यान रहे आपको दोनों साइरप को एक साथ यूज़ नहीं करना। अगर आप उसको यूज़ कर रहे हो तो इसको मत करना, या इसको यूज़ कर रहे हो तो उसको मत करना। जो आपको पसंद आए वो आप यूज़ करना। तो ये था इन दोनों का कंपोजिशन की बात। अब आती है अपनी लास्ट वाली तीसरी साइरप, उसके कंपोजिशन की एवं उसकी बात कर ले कि लास्ट वाली जो हेवी डोज डॉक्टर की जो सलाह माने तो वो सबसे हेवी डोज सबसे अच्छी वाली साइरप ब्रांडेड साइरप रहती है। तो वो साइरप आती है मैकबेरी डीएक्स नाम से। जो मैकबेरी डीएक्स भैया ये शुगर फ्री भी रहती है, ठीक है। ये शुगर फ्री भी रहती है, शुगर वाले पेशेंट को भी दे सकते हैं, ठीक है। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं रहता है, शुगर वाले पेशेंट को इसको दे सकती है, क्योंकि इसके ऊपर लिखा भी रहता है भैया मैकबेरी के ऊपर कि शुगर फ्री। तो मैकबेरी डीएक्स का जो कंपोजिशन है वो अपन इसमें जान लेते हैं। तो जो मैकबेरी डीएक्स में जो कंपोजिशन रहती है, इसमें भी वो का वही ईच 5 ml कंटेंट्स में, जो इसमें भी जो उसमें था वो का वही डेक्स्ट्रोमेथोफेन जो हाइड्रोक्लोराइड इसमें 10 mg रहता है। और भैया जो इसमें था, इसमें डेक्स्ट्रोमेथोफेन हाइड्रोक्लोराइड इसमें 5 mg था। इसमें देखा मैंने बोला ना कि इसका इसमें 2 गुना लगभग ये जल्दी आपको आराम दिलाती है। और इसमें जो क्लोरोफेनरामाइन मेलेट रहता है, वो इसमें क्लोरोफेनरामाइन मेलेट उसमें 2 mg था, इसमें 4 mg क्लोरोफेनरामाइन मेलेट है। बाकी तो वो का वही जो डेक्स्ट्रोमेथापेन है, ये क्या है कि आपकी सूखी खांसी को जड़ से ख़त्म करने का कार्य करती है। एवं जो क्लोरोफेनरामाइन मेलेट जो रहता है, ये अगर आपको एलर्जी के कारण खांसी हुई है तो आपकी एलर्जी को रोकने का काम ये करता है। तो ये थे इन तीनों साइरप के यूज़। और इसको भी आपको लेना ऐसे ही है जैसे उनको लेना है, सुबह शाम एक एक ढक्कन आप 7-7 ml ले सकते हैं सुबह शाम खाना खाने के बाद, और एक बार अपने डॉक्टर की सलाह ले ले। तो ये था इन तीनों साइरप। अब आप इन तीनों में से कौन सी यूज़ करते हो, या आपको कौन सी तीनों में से कौन सी अच्छी लगी, वो आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। तो ये था आज का अपना वीडियो। तो आज के जो वीडियो में अगर आपको साइरप पसंद आए तो एक कमेंट करके मुझे बताएं। और आपको इन साइरप से खांसी सही होती है या नहीं होती है, मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और मुझे आगे किस तरह का वीडियो आपको लेकर आना है, अब उस बारे में भी मुझे बताएं। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही। अब फिर मिलते हैं आप अगली नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।